हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको सेल्फ अपर लिप, आईब्रो और थ्रेडिंग बताऊंगी कि आप कैसे कर सकते हो। तो आप इसको थ्रेड से भी कर सकते हो, बैक से भी कर सकते हैं, और ये कत्ती चिमटी है ट्विजर, इससे भी हम निकाल सकते हैं। तो आज हम आपको थ्रेड से बताएंगे कि सेल्फ आप थ्रेडिंग कैसे कर सकते हो। इसके लिए हमें ये 40 नंबर का थ्रेड चाहिए। ये मार्केट में आराम से आपको मिल जाएगा। और हमें चाहिए टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर हम लेंगे, और एक सीजर और एक मिरर ले लेंगे, और एक हेयर थ्रेड लेंगे। तो ये हम 40 नंबर का थ्रेड लेंगे। इसकी लेंथ हम अपने हाथ के बराबर ले लेंगे। इसको डबल कर देंगे। इसको आप अपने हिसाब से थोड़ा छोटा भी कर सकते हो। ये फिर यहाँ हम नॉट लगा लेंगे सिंपली इस तरीके से। फिर इसको हम फोल्ड करेंगे। ये नॉट वाला हिस्सा हम इधर रख के करेंगे 7 टाइम। 1 2 3 4 5 6 7 और 2 टाइम हम इधर से फोल्ड कर देंगे। तो ये टोटल 10 टाइम हो गया। अब ये नॉट हो गई। और हेयर हम इधर के हिस्से में लेंगे। तो पहले हम टेलकम पाउडर लगा लेंगे ऐसे। थोड़ा सा टाइट कर लेंगे हम इसको। उसके बाद ये हम निकालेंगे, अंदर टंग लगा लेंगे। इस तरह हम सारे हेयर्स को एक एक करके निकालते चले जाएंगे और क्लीन हो जाएगा। हम इधर से लास्ट से और एंड तक, इधर लास्ट तक पूरा ऐसे ही क्लीन करेंगे। तो इस तरह से हम अपर लिप थ्रेड से अपने आप कर सकते हैं। इधर भी हम ऐसे लिप्स दबाकर फिर निकालेंगे। उसके बाद हम यहाँ का चिन का निकालेंगे। चिन का हम आपको ट्विजर से भी दिखाएंगे कि कैसे निकालते हैं। तो हम थोड़ा सा इससे निकाल देते हैं, बाकी हम आपको ट्विजर से दिखाएंगे कि आप उससे भी कैसे निकाल सकते हैं। है। उसके बाद हम एस्ट्रीजन लोशन लेंगे और वो कॉटन में करके हम लगाएंगे। ये देखिए हो गया है। इसके बाद अगर फोरहेड पे हमें करना है तो हम इस तरह का बैंड लगा लेंगे। बैंड लगाने के बाद हम देख लेंगे कि किस एरिया से हमें निकालना है, कहाँ तक का निकालना है। उसी हिसाब से हम थ्रेड से निकालेंगे। सेम वही प्रोसेस रहेगा। मैं आपको निकाल के दिखा दे रही हूँ, बट मैं अपना फोरहेड नहीं करती हूँ, सिर्फ मैं आपको बताने के लिए। इसमें भी इसी तरह से करेंगे। देखिए एक छोटा मिरर ले लेंगे, उससे देख के ही हम करते जाएंगे। इसी तरह से हम ये देखें। देखिए कितने हेयर्स निकल रहे हैं। ऑलमोस्ट सारे निकल गए हैं। सब निकल दिख रहा है गाइस आपको। देखिए थ्रेड हेयर्स आ गए इसमें। देखिए
तरह से सारे थ्रेड से निकाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर भी हम एस्ट्रीजेंट लोशन लगा लेंगे कॉटन में करके। अब गाइस आपको मैं इससे बताती हूँ ट्विज़र से आप कैसे निकाल सकते हो। ट्विज़र से भी निकालने का इजी तरीका है। जैसे ये चिन पे है तो आप इसमें थोड़ा सा टेल्कम पाउडर लगाने के बाद ट्विज़र से भी हम इसकी चिन के, अपर लिप्स के और आईब्रोज भी हम उसी तरह से बना सकते हैं। आप एक एक हेयर करके निकाल सकते हैं। दिख रहा है ना, ऐसा आ रहा है। इस तरह से ट्विज़र से भी कर देंगे। इसी तरह अपर लिप भी आप कर सकते हैं, इससे भी आसानी से हो जाएगा। तरीका वही है कि आप स्किन को टाइट करके ही करिएगा। जैसे टंग में करना है तो ऐसे टंग लगा के करेंगे और अगर ऐसे करना है तो मेरा वीडियो कैसे लगा प्लीज लाइक कर लगे, शेयर कर दीजिए।